नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको लिपसेट के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। यह सिरप किस किस बीमारियों में काम आता है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। आइए अब इसकी जानकारी मैं आपको बताता हूँ। लिपसेट सिरप जो होता है, इसमें साल्ट होता है लीवोसिट्राजिन। लीवोसिट्राजिन की इसकी प्राइस जो है 130 रुपये है। ये आपको मेडिकल स्टोर से इससे भी सस्ता मिल सकता है, क्योंकि ये जेनेरिक मेडिसिन है, ये पेटेंट में नहीं है। ये आपको मेडिकल स्टोर से 30-40 रुपये का मिल सकता है। इसकी एक्सपायरी डेट है 7/2023। आप इसे जब कभी भी यूज करें तो अपने डॉक्टर की सलाह या किसी भी मेडिकल स्टोर पर इसकी सही जानकारी प्राप्त कर ले। लीवोसिट्राजिन सिरप जो होता है, इसके यूज जो होते हैं, जिस बच्चे की नाक बहती हो, नाक से पानी सा आता हो, एलर्जी हो रही हो, खांसी हो, कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो, इसका यूज किया जा सकता है। या किसी के शरीर में सूखी खाज लग रही हो, डर्मेटाइटिस, दाद खाज, खुजली हो, इसका उपयोग उसमें भी किया जाता है। यह फिंगर इन्फेक्शन के लिए भी काम में सिरप आता है। यह इन चीज़ों के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। इसके साइड इफ़ेक्ट जो हैं वो हल्का सिर में दर्द, सिर में भारीपन हो सकता है। यह बच्चे को 15 केजी वाले बच्चे को 5-5 ml 3 बार देनी चाहिए। 3 से 4 दिन इसकी खुराक देने से बच्चा बिल्कुल सही हो सकता है। और अपने डॉक्टर की सलाह से इसका यूज करें। थैंक यू। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।